अरे वाह टेस्टी चिप्स, चलो मैं जल्दी से खा लेता हूँ। अरे चिंटू तो चिप्स खा रहा है। अरे चिंटू मुझे भी चिप्स दो, मुझे बहुत जोर से भूख लगी है। अच्छा ठीक है ये लो। चलो मैं आराम से बैठ के चिप्स खाऊंगी। अरे नहीं इसके अंदर तो चिप्स है ही नहीं। चिंटू ने मुझे उल्लू बनाया, नहीं छोड़ूंगी। अरे क्या चिंटू का तो कोल्ड ड्रिंक गिर गया। चलो मैं जल्दी से जाकर पी लेती हूँ। अमनम बहुत टेस्टी है। अरे क्या एक और चॉकलेट का पैकेट गिर गया, चलो इसे भी फाड़ के खा लेती हूँ। अरे वाह मजा आ रहा है आज तो। अरे क्या एक और चॉकलेट का पैकेट गिर गया, चलो इसे भी फाड़ के खा लेती हूँ। अरे वाह ये तो और भी ज्यादा टेस्टी है। अरे क्या तो ब्रेड का पैकेट है, चलो इसे भी लेकर खा लेती हूँ। आज तो पार्टी हो गया। अरे क्या, अरे आधा बचा हुआ है, ये लो आधा ब्रेड खा लो। अरे नहीं मुझे नहीं खाना। अरे लगता है चिंटू मुझे मारेगा। चलो चिंटू के मारने से पहले मैं चिंटू को मार देती हूँ। अरे वाह चिंटू तो बेहोश हो गया, मजा आ गया।